दोस्तों, ये कोल्ड स्टोरेज का चिलर एसी है जिसमें हम लोग चिकन मटन रखते हैं। और इसका कंप्लेन है कि कोल्ड स्टोरेज ठंडा नहीं हो रहा था। मैं आया, चेकिंग किया, कंप्रेसर अच्छा चलता है, एम्पियर भी अच्छा लेता है, गैस भी सही है। तो देखिए, आपको दिख रहा होगा अंदर में सारे कॉइल है। तो मैं कॉइल खोला तो देखा इसका जो डिस्चार्ज कॉइल पूरा कचरा के वजह से पूरा जाम हो गया था, फिल्टर भी और कॉइल भी। इस वजह से कंप्रेसर बार बार ट्रिप हो रहा था ओवरलोड होकर।